अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल बुज़दार व्लॉग्स। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज जो बारिश हुई और बादल भी बने हुए हैं। आज मैं हज के साथ जो है किसी जगह पे गए हुए थे मैं और हाजी। और अभी जो है हम सफ़र पे ही हैं और बारिश के बाद इंजॉय भी कर रहे हैं साथ साथ दोनों। और थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूँ सकते हैं कि मैं और हाजी जो है सफ़र में ही है। और बादल भी आप देख सकते हैं, बेहतरीन बादल बने हुए हैं और थोड़ा बहुत हल्की बारिश हुई है और उसके साथ साथ ज़्यादा भी हुई है। और जी देखें, अभी जो है वो अपना तारीफ़ें मुझे सुनवा रहा है, कह रहा है कि मैं ड्यूटी से होके आ रहा हूँ, क्योंकि जी देखें इसके पास बैग भी है, आप जी देख सकते हैं।